हे गाइज वेलकम टू माय न्यू वीडियो में। तो गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपके मोबाइल में बहुत ही आवाज़ स्लो है। आपके पास कोई भी कॉल करता है तो आपके में बहुत ही आवाज़ कम सुनाई देती है, या आप लोग कोई भी मूवी या सॉन्ग सुन रहे होते हैं उस समय भी आपका आवाज़ बहुत ही स्लो होता है, जिससे कि आपको बहुत ही काफ़ी सर आप लोगों को परेशानी होती है। या आप लोग आपको मार्केट में जाते हैं, ये जो स्पीकर है इसको आप लोगों को नया डलवा लेते हैं, जिसमें आप लोगों को बेफालतू पैसे चले जाते हैं। और आप लोगों को यहाँ पे एक ट्रिक बताऊँगा जिसको अगर आप लोग कर लोगे तो आपके एक भी पैसा नहीं ख़त्म होगा, और साथ में आपके मोबाइल में जैसा पहले आवाज़ आ रहा था उसी तरीके से आने वाला है। तो वीडियो को बिना स्किप किए आपको लास्ट तक देखना होगा। और दोस्तों, एक ही भी आपको मोबाइल में नहीं, बट आपके पास किसी भी कंपनी का मोबाइल होगा, सभी के में ये ट्रिक काम करने वाला है। तो वो कौन सा ट्रिक है, कैसे क्या करना है, तो सबसे पहले आपको जाना है। तो यहाँ पे आपको एक छोटा सा एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, ठीक है। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करने से पहले आप लोगों को इसको इस्तेमाल कैसे करना ये आपको बता देता हूँ। फिर आप लोगों को ये एप्लीकेशन कहाँ मिलेगी सारा कुछ इसी वीडियो में बताने वाले हैं। तो आपको यहाँ पे जाना है, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे हमारा जो है ये ओपन हो रहा है, और उसके बाद आपको जैसे ही ओपन हो जाएगा उसी के बाद आप लोगों को यहाँ पे बताएंगे कि ये काम कैसे करता है, ठीक है। तो इसको ओपन हो जाने दीजिए तब तक। और ये एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कैसे करना है और कहाँ मिलेगा सारा इसी वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं। तो यहाँ पे हमारे जो एप्लीकेशन है ये ओपन हो गई। इस तरीके से कुछ भी ऐड आए तो आपको यहाँ से कट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको बूस्ट का ऑप्शन दिख रहा है, इसको आपको खींच लेना 100% पर आपको करना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे 3 डॉट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके सेटिंग पे चले जाना है, और यहाँ पे ऐड आए इसको कट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगा मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, ठीक है। ये वाला ऑप्शन आपको खोलना है, ठीक है। ये ऑप्शन खोलेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, यहाँ 10 से लेकर 100% तक आपको वॉल्यूम बढ़ाने का मिल रहा है। तो यहाँ पे आपको क्या करना, पहले हमारा 60% पर है तो इतने पर ही आपको चेक करना है। आप लोगों को चले जाना है, आपको कोई भी गाना लगा लेना है, आपको सुनना है कि आपका आवाज़ बढ़ा है या नहीं बढ़ा है। तो उसके बाद अगर आपका आवाज़ थोड़ा सा बढ़ गया है तो आपको इसको और बढ़ा लेना है कुछ इस तरीके से। तो आपको यहाँ पे 80% पे कर लेना है। 80% पे करने के बाद जब भी आप लोग कोई सॉन्ग सुनोगे तो बहुत ही आपका आवाज़ जो है बहुत तेज़ सुनाई देगा। तो आपको इतना ही करना है, और उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ से कट कर देना है। और आप लोग कितना भी गाना सुने, आपका जैसा ही मोबाइल आवाज़ दे रहा था जब नया आपने खरीदा था उस समय जिस तरीके से आपको आवाज़ मिल रहा था उसी तरीके से आपकी आवाज़ आना शुरू हो जाएगी। और यहाँ पर आप लोगों को अब बात करेंगे कि आपको ये एप्लीकेशन कहाँ मिलेगी। तो सबसे पहले जाना है आपको प्ले स्टोर में, ठीक है। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पे गूगल में सर्च करना है स्पीकर बूस्ट। अब जैसे स्पीकर बूस्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ये एप्लीकेशन मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाली एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है। बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है ये, इसको मैंने डाउनलोड किया है और बहुत लोगों ने इसको इस्तेमाल किया है, 5 मिलियन से ज़्यादा। तो आप लोग इस एप्लीकेशन से आप लोगों का एक भी पैसा भी नहीं ख़त्म होगा, और साथ में आपका जैसा नया में आवाज़ आ रही थी उसी तरीके से आवाज़ आएगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, और मिलेंगे कि नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।